बादलगिरी 25 किलोमीटर मौसी गला 25 किलोमीटर एबे टाइम होची 5:30 लानी तो गाइस एबे आमे जाई परिबुनी तो हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो गाइस आज आम जाऊँ मु आउ मो सांग अच्छी तो आम जाऊँ आज गाइस मो इलाकार गोटे पाखे गोटे वाटरफॉल अच्छी तो से वाटरफॉल ना हूँ बादलगिरी। तो आज मैं जाऊँ बादलगिरी आज एमती भी संडे भी अच्छी तो आम जाऊँ बादलगिरी मु आउ मो सांग। तो गाइस ये मो सांग बुबू आमर दुईटा बाइक अच्छी गोटे अच्छी होंडा साइन आउ अच्छी आमर एफजेड। तो दुईटा बाइक कन्फ्यूजन कौन दुईटा गाड़ी नहीं जीवु कि गोटे गाड़ी नहीं जीवु भावुँ ए दिज डिसाइड करूँ। तो गाइस आम एठू पखापाखि हो 25 किलोमीटर मो एरिया से बादलगिरी जो वाटरफॉल अच्छी। तो गाइस आम एबे गाइस तो बाहरबू ए तो चलतु आपन को पूरा बादलगिरी रोड आपंकर जो वाटरफॉल अच्छी से वाटरफॉल पूरा व्यूज आउ बहुत किसी जिनस अच्छी देखापी। तो गाइस चलतु नेचुरल ब्यूटी बहुत किसी अच्छी मुझे शुणी सांग मैंने कहती कि। तो गाइस चलतु जीवा मोर डिसाइड कलु दुई जन भितर। तो गाइस एम मोर जो सांगर अच्छी एफजेड तो गाइस एफजेड को लेकिन जीवु। Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. आमे जाउथलु रास्ता रे तो गाइस किसी बाट आसला गाइस गोटे जगह छिड़ा जाइछु। तो गाइस मो सांग फास्ट टाइम मो सहित आसी ब्लॉग रे तो मो सांग पचार दवा केमती लागुची ताकू ब्लॉग रे फास्ट टाइम आसी। तो भाई आज केमती लागुची बढ़िया भल लागुची तो मो सहित आसिक ब्लॉग रे बढ़िया भल लागुची तो आज मो सांगर बाइक नहीं आसछु एफजेड। तो गाइस पूरा चारिपटे पूरा खोला मैदान आउ आम जाऊँ बादलगिरी। तो गाइस बादलगिरी पहुँची पारिबु कि ना मते डाउट लागलानी। एबे टाइम होची गाइस 4:34 देखा जाऊ कौन होची जाऊँ बादलगिरी तो केते समय लगे आ देखिया। तो गाइस चलते जावा मो दुकान पचार दवा दुकान झीलटा तो पाखे चेंज अच्छे हाँ जरूर ये बादलगिरी के दूर ठूँ बादलगिरी नहीं जानी। तो गाइस मोर झील कहले बादलगिरी कड़े जड़ा नहीं तो मौसा को पचार देला एठू हेले भी जामधरा नहीं ठीक अच्छे बाइक जाई पारबा हेती यार ये रोड छाड़ी देव तापर यार ए छकरी पचरे देबो ना ठीक अच्छे बो बो। तो गाइस मौसा कहले एठू आउरी बहुत दूर अच्छे कहले कौन तो देखा जाऊ ये जो भाषा मुझे जस्ट कथा से बणई गड़िया सुंदर गड़िया भाषा। तो जो हिसाब से जो लोक हिसाब से हिसाब से कथा पड़ो। तो गाइस रास्ता रे जाऊँ गाइस बहुत ही शोष कला तो आसिक गोटे जगह छिड़ा जाइछु आठू बादलगिरी तो मुझे दी जन को पचारि गाइस। तो गाइस दी जन कहले कि हाँ आगे अच्छी कहला से जाना बादलगिरी कड़े तो टे पानी पीऊलु पानी पीकी बाहरबू वो भाई आमर हालत खराब हो गलानी तार पानी बोतल नहीं आसती पानी से पीकी सारीदे तो पुणी जाऊँ पानी पीकी बाहर।
ये तो गाइस दुकान भी नहीं बियर फियर सॉरी बियर पाटर बाहरी गला गाइस तो ठंडा फंडा तो किसी ना आस्तार देखू कौटी यदि मिल चिल कौन कोल्ड ड्रिंक सॉरी माइंड को नबनी बियर नुहे सॉरी गाइस मुझे बियर कही थी सॉरी ना बियर बाहर लु अबे वाटर ब्रेक पर तो बो भाई आम गाड़ी चलाऊँ तो मुझे गाइस पचर बसिकी तो गाइस चलते जीवा तो गाइस आम जान नथुलु बादलगिरी एठू आहरी 20-30 किलोमीटर अच्छी तो मौसी कहले मौसी केते दूर बादलगिरी 25 किलोमीटर मौसी कहले 25 किलोमीटर एबे टाइम हो 5:30 हेलानी तो गाइस एबे आम जापरिबुनि तो बहुत ही खराब लगुच जो मौसी को कहवा हिसाब से से कहले कि एठू पखापाखि होकर बनईकेला छकरू आहरी 20-22 किलोमीटर तो ये सेपटे राति हेल्ले सन्ध्या हेल्ले हाथी फाथी कौन आसते कहले मौसी तो नेक्स्ट टाइम पुणी आसबू तो गाइस बहुत ही खराब लगुच तो गाइस नेक्स्ट टाइम आसबू केबे तो गाइस आम जाऊँ आज बादलगिरी तो गाइस बादलगिरी आम जापारूनी बहुत ही खराब लगा से गाइस से मौसी जन थे मौसी को पचारू कहले कि मौसी कहले कि बादलगिरी पखापाखि एठू होहरी आमर बनईकेलू पखापाखि 20-22 किलोमीटर तो गाइस एबे हो संध्या 5:30 प्लस हो गलानी तो गाइस आम एबे जापारूनी तो नेक्स्ट टाइम पुणी आसबू नेक्स्ट टाइम आसिले जीवु बनईकेला तो गाइस आज तेणु सॉरी बहुत आपन को बादलगिरी भ्यूज आपको देखी पारे तो गाइस मो सांग पूरा निराश होगी चुपचाप साइलेंट होगी बस स्माइल भी दूसरी तो गाइस पुणी आसबू नेक्स्ट टाइम तो गाइस आपको नेक्स्ट संडे आसबू आउ जीवु बादलगिरी आपको पूरा वीडियो आपको शेयर करी पूरा आउ तो गाइस जदि वीडियो जब भल लगी ताले मो चैनल को लाइक शेयर आउ सब्सक्राइब करें भूलिए तो गाइस आज ये पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे जय जगन्नाथ।